कुछ इस तरीके से मेरी बेडशीट की हालत हो गई है। ये मैंने अभी ख़ुद की है, इतनी ज़्यादा खैर ख़राब नहीं होती। ये जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ना, ये मोटा कवर है और मैं हमेशा जो है ना बेड के ऊपर जो है ना हमेशा नीचे पहले एक इस तरीके से कवर ज़रूर चढ़ाती हूँ। इसको मैं इंशाल्लाह फिटेड करूँगी, वो भी आप लोग से शेयर करूँ किस तरीके से हम लोग फिटेड बेडशीट बनाते हैं। इससे हमारे देखे बेड गद्दे जो है ना वो बिल्कुल साफ़ सुथरे रहते हैं, आप लोग देख सकते हैं। वरना यहाँ पे मेरे बच्चे जो है ना वो भी खूब से मतलब रफली इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कितने अच्छे तरीके से हमारे बिल्कुल भी कवर साफ़ होते हैं। यहाँ पे मैंने नीचे देखिए गद्दे के ऊपर भी कवर चढ़ा के रखे हुए हैं। सारे जितने भी मेरे घर के गद्दे होते हैं ना उस पर मैं ज़रूर कवर चढ़ा के रखती हूँ। और इस तरीके से व्यूअर्स मेरी आदत होती है कि एक हफ़्ते बाद जो है ना बेड को ना गद्दा इसको मैं पलट दिया करती हूँ। ये हमारे गद्दों के लिए भी बेहतर होता है और हमारे कमर वगैरह जब हम सोते हैं ना उसके लिए भी बहुत ही बेहतर होता है। तो जब भी आप लोग अगर कोई करते हैं तो वो तो सही है, लेकिन अगर जो नहीं करते हैं तो उन सिस्टर्स को मैं यही बोलूँगी कुछ दिनों बाद 10-15 दिन या 1 महीने बाद जो है ना आप लोग गद्दे को इस तरीके से ज़रूर पलट दिया करें, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त रहता है। मैं हमेशा इसी तरीके से करती हूँ। देखिए व्यूअर्स मैंने इसको पलट दिया है, आज मुझे इसको पलटना था और फिर मैं इसको अच्छे तरीके से झाड़ दूँगी। इससे एक तो डस्ट वगैरह इसमें थोड़ी बहुत अगर होगी ना वो भी निकल जाएगी। इस तरीके से हमारे गद्दे की लाइफ भी बढ़ जाती है और हमारे कमर वगैरह के लिए भी ये बेहतरीन होता है। दूसरी बात यह है कि हमारे गद्दे भी ज़्यादा ख़राब नहीं होते, एक ही जैसे मतलब है कि पड़े पड़े ना ये ख़राब भी हो जाया करते हैं, तो इससे कुछ हवा भी पास हो जाती है, कुछ ये चेंज भी हो जाते हैं। दूसरी बात है इसकी फिटेड बेडशीट इंशाल्लाह मैं बनाऊंगी तो वो आप लोगों के साथ इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करूंगी। यहाँ पे मैं सुबह सुबह मैं क्या करती हूँ व्यूअर कि इस तरीके से बेड को अगर कवर चेंज करना होता है तो फिर मैं चेंज कर लेती हूँ। जैसे कि ये बिल्कुल साफ़ था, अभी अभी मैंने इसको चेंज किया है, तो बस मैं इसको सेट कर लूँगी। जब हमारा सुबह सुबह में बेडशीट जो है ना सेट हो जाती है तो आधा काम तो हमें ऐसे लग रहा होता है कि हमारे रूम का हो गया है, क्योंकि अगर बेडशीट जो है वो सही से बिछी ना हो ना तो फिर बहुत ही जो है ना मैसी सा हमारा रूम लग रहा होता है। तो हमेशा कोशिश करें कि जैसे सुबह नमाज़ पढ़ लें, अस्कार वगैरह कर लें, उसके बाद पहला काम जो है ना नाश्ते से पहले भी अपने रूम की थोड़ी सी सेटिंग कर लें। इस तरीके से देखें मैंने अपने रूम की सेटिंग कर ली है। अभी इसके ऊपर क्या है कि मैं पिल्लो वगैरह रख लूँगी और नीचे की सफाई जो है ना वो फिर मैं जैसे नाश्ता वगैरह बच्चों को दे देती हूँ ना उसके बाद जो है ना मैं फिर झाड़ू पोछा वगैरह लगाती हूँ, पहले सेटिंग कर लेती हूँ। अपने यहाँ पे जितने भी मेरे जानमाज वगैरह इधर उधर पड़े होते हैं ना तो वो मैं उठा लिया करती हूँ, और छोटी मोटी काफ़ी चीज़ें रूम में इधर उधर पड़ी होती हैं तो उसको मैं उठा के अपनी अपनी जगह पे रख लेती हूँ। तो इस तरीके से देखिए मेरी सेटिंग हो गई है। अभी झाड़ू पोछा रहता है उसको मैं अभी बाद में लगाऊंगी, लेकिन इससे पहले क्या करूँगी कि बच्चों के थोड़े से थे यूनिफॉर्म वगैरह प्रेस करने और उसको मैं पहले प्रेस कर लूँगी, क्योंकि सुबह उनको स्कूल जाना है तो फिर काफ़ी काम बढ़ जाता है। यहाँ पे जानमाज इधर उधर पड़े होते हैं, बच्चे पढ़ लेते हैं नमाज, तो जानमाज के लिए भी मैंने एक जगह रखी हुई है वहीं पे रख दूँगी। यहाँ पे थोड़ी बहुत मैंने इस तरीके से बच्चों के यूनिफॉर्म प्रेस कर लेने हैं और बस टाइम जिस टाइम मिलता है मैं ये नहीं देखती हूँ कि ये कौन सा टाइम है, लेकिन जो टाइम मुझे मिलता है उस टाइम में मैं जो ज़रूरी काम होते हैं जैसे कि ये इम्पोर्टेड होते हैं, किसी टाइम लाइट चली जाएगी या फिर मेरा ध्यान नहीं रहेगा तो मैं पहले ये काम कर लूँगी और इसको अपनी जगह पे सारा यूनिफॉर्म रख लूँगी। फिर उसके बाद क्या है इनके सॉक्स वगैरह और बनियान वगैरह ये जो देखे व्यूअर्स मैं धो लेती हूँ ना, इनको इसी तरीके से किसी भी छोटी सी बास्केट ले लिया करें या इस तरीके से देखें ऑर्गेनाइज़र बना के उसमें रख लिया करें। उसके बाद इसको मैं सेट कर लूँगी, मतलब है कि जोड़ी जोड़ी कर लूँगी। अभी तो फ़िलहाल मैंने इसी तरीके से रखी, अभी चलूँगी किचन की तरफ। यहाँ पे क्या है वीवर्स कि यहाँ पे मुज़म्मिल को खाने होते हैं टेंडल पॉप्स, तो यहाँ पे देखें मैंने क्या किया, चूल्हे लगा लिए। एक साइड पे मैं चाय रख लूँगी और दूसरी साइड पे मैं बनाऊँगी मुज़म्मिल के लिए टेंडल पॉप्स। तो आज जैसे कि संडे है तो संडे के दिन जो है ना बाकी के बच्चे भी टेंडल पॉप्स खाएंगे, और वैसे भी मैं अगर सुबह में फिर टेंडल पॉप्स बनाती हूँ तो फिर थोड़े ज़्यादा ही बना लेती हूँ, क्योंकि इनके लंच बॉक्स में भी मुज़म्मिल के ख़ास करके यही डालने होते हैं। ये जो है ना फिर बाकी जो है ना इतनी ज़्यादा वो नहीं खाते, जैसे कि अगर मैं इसके लिए अंडा वगैरह बना लूँ या सैंडविच तो वो इतने शौक़ से नहीं खाता। बर्गर बना देती हूँ तो तब खा लेता है, वरना इसी तरीके से टेंडल पॉप्स या नेगेट्स खाता है। तो इसको मैं यहाँ पे रख दूँगी। यहाँ पे क्या है व्यूअर्स कि मैं चाय में जो है ना पहले मैं अपने लिए चाय बना लूँगी। रात को मैंने बर्तन वगैरह सारे धो लिए थे, तो बर्तन तो खैर मेरे इतने ज़्यादा नहीं होते, एक आध अगर होता है वो मैं साथ में धो लेती हूँ। यहाँ पे चाय की पत्ती व्यूअर्स हमेशा जो है ना या तो
आप लोग ऐसे करें कि एयर टाइट में रख लिया करें, क्योंकि मानसून की हवा चल रही है ना, तो ख़राब ना हो, और या इसको अच्छे तरीके से पैक कर लिया करें। यहाँ पे वीवर्स सब्ज़ इलायची आती है, और सब्ज़ इलायची जो है ना वीवर्स आजकल बहुत महंगी हो गई है। मैं किस तरीके से सब्ज़ इलायची को इस्तेमाल करती हूँ पहले भी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। जब भी आप लोग ग्रीन चाय या फिर ये जो है ना चाय, इसके अंदर इस तरीके से सब्ज़ इलायची तोड़ के डाल लिया करें। इससे क्या होगा कि इसमें जायका तो आएगा और आप लोगों की सब्ज़ इलायची बहुत कम डलेगी। इस तरीके से मैं हमेशा करती हूँ, मुझे बहुत ही मतलब है कि फ़ायदा होता है। बाकी की सब्ज़ इलायची देखिए हमारी बच जाती है, उसमें हमने जितनी डालनी होती है उसी के अंदर तोड़ के डालनी है। आप लोगों ने अक्सर मैंने देखा है लोग मुंह के साथ तोड़ते हैं, मुंह के साथ न तोड़े, क्योंकि उसमें नमी भी चली जाती है और अच्छा भी नहीं लगता। यहाँ पे हाथों के साथ थोड़ा सा इस तरीके से करेंगे ना तो टूट जाती है बीच में से, और आप लोग 2-2 टोटे करके उसमें डालें। सब्ज़ इलायची मैंने चाय में भी डाल ली। तो यहाँ पे वीवर्स मेरी चाय जब तक पकेगी इतने में मेरे टेंडल पॉप्स देखें यहाँ पे बस पकना शुरू हो गए। इसमें मैंने चीनी नहीं डाली थी। चीनी जो है ना आप लोग पहले भी चाय में डाल सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा बाद में डालती हूँ। इससे हमारी चाय जो है ना काली नहीं होती। अगर हम लोग चीनी पहले डाल लेते, मैंने नोटिस किया है कि चाय हमारी काली हो जाती है। तो यहाँ पे टेंडल पॉप्स भी बन गए, और टेंडल पॉप्स को मैं इस तरीके से पलट दूंगी। यहाँ पे जो है ना मैंने ले लिया है कांटा, कांटे के साथ अच्छे तरीके से पलट जाते हैं। अगर हम लोग लेते हैं ना कफ़गीर वगैरह, तो तवे के ऊपर जो है ना कफ़गीर से सही से नहीं पलटा जाता। और दूसरी बात यह है कि घी भी मैंने देखो ज़्यादा नहीं इस्तेमाल किया, क्योंकि इस घी को मैं ज़ाया नहीं करूँगी। अभी मैंने ताज़ा घी डाला है, तो इसी के अंदर मैं बाकी के बच्चों के लिए नाश्ता बनाऊँगी, और यहाँ पर मुज़म्मिल के टेंडल पॉप्स बनेंगे। इस तरफ से मेरी चाय। इसके बाद क्या करूँगी, यहाँ पे वीवर्स मैंने ले ली है मुज़म्मिल की अपने लिए अलग से ट्रे लिए हुए, तो मुज़म्मिल इस पे बहुत ही हैप्पी होता है। टिश्यू पेपर मैं ज़रूर रखती हूँ, क्योंकि वीवर्स ये जो है ना इसमें जितना भी घी होता है तो अच्छा घी होता है। खैर हम लोग जो है ना जैतून का तेल ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी इतना ज़्यादा जो है ना खाना नहीं चाहिए, बच्चों के लिए भी मुज़र होता है। तो घी को हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं इस तरीके से कोई भी चीज़ तल रही होती हूँ ना, तो साइड पे थोड़ा पहले रख लेती हूँ तवे के ऊपर या फ्राई पैन में, और फिर मैं उसके बाद इसको निकाल के टिश्यू पेपर पे डाल लेती हूँ कि कुछ घी इसमें जज्ब हो जाए, कुछ वहीं पे तवे पे निकल जाता है। तो बहुत ही अच्छे से हमारे यहाँ पे टेंडल पॉप्स बन के तैयार हुए हैं। और यहाँ पे व्यूअर्स आप लोगों को बोलूँगी आप सब कि कैसे आज की संडे की रूटीन चल रही है। आज तो मैं सुबह सुबह देखे इस तरीके से टेंडल पॉप्स बनाए। मैंने यहाँ पे मायोनीज़ मुज़म्मिल के लिए डाला है, थोड़ा सा केचप दूसरे बच्चा खा लेता है और मायोनीज़ मुज़म्मिल खाता है, तो दोनों की चॉइस अलग अलग है, लेकिन दोनों खाएंगे एक ही साथ। तो ये मैं उनको देकर आती हूँ, फिर देखती हूँ। आ जाओ बच्चे। तो यहाँ पे बस मुज़म्मिल और दूसरा बेटा जो है ना वो टेंडल पॉप्स खाएंगे। अगर अपने लिए बर्गर बनाना चाह रहे हैं तो बर्गर के जो है ना ब्रेड पड़ा हुआ है, तो वो मैंने उनको दे दिया है, वो बना के वो खुद ही बना ले लिया करते हैं, माशाल्लाह खा लेंगे। यहाँ पे क्या है व्यूअर्स कि मैंने छोटे छोटे प्याज को काट लिया था, थोड़ी सी हरी मिर्चें थी, थोड़ा सा टमाटर था, और मैंने इसके अंदर देखे 3 अंडे जो है ना इस तरीके से मिक्स कर लेना। तो इसी तरीके से व्यूअर्स मैं क्या करती हूँ कि जब जल्दी मुझे बनाने होते हैं ना, वैसे भी मैं कोशिश करती हूँ कि एक साथ ही बच्चों के लिए या अपने लिए ना एक साथ बना लिया करती हूँ। हम लोग ऐसे ही ब्रेकफास्ट में या किसी टाइम में कोई चीज़ भी बनाते तो एक साथ बना के डाल लेते हैं, तो वो मुझे थोड़ा इजी रहता है। थोड़ा सा टाइम हमें व्यूअर्स बचाना भी चाहिए, क्योंकि सारा दिन हम लोग काम कर के भी थक जाते हैं। इस तरीके से देखिए व्यूअर्स हमारा बहुत ही ज़बरदस्त आमलेट बन गया था। और मैंने क्या किया, पहले मुझे रोटी बनानी थी, लेकिन मैंने बाद में इसलिए बनाई कि पहले तवे पे मैंने टेंडल पॉप्स बना लिए थे ना, तो घी पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा चलो पहले आमलेट बना लेती हूँ, फिर मैं पराठे बना लेती हूँ। बस पराठे भी मेरे इस तरीके से यमी से बहुत ही ज़बरदस्त से बन गए थे। इस तरीके से सुबह सुबह में जो है ना हमारी ब्रेकफास्ट आज हो रही थी। आज संडे का दिन था। आप सब को मैं यही बोलूँगी कि अपने लिए थोड़ा सा टाइम ज़रूर निकाला करें। सेहत जो है ना व्यूअर्स बहुत बड़ी नेमत है, तो सेहत होगी तो सब कुछ होगा, वरना सेहत नहीं है तो फिर सब कुछ हो तो तब भी ऐसे लगता है कि कुछ भी नहीं है हमारे पास। तो यहाँ पे व्यूअर्स अपने लिए थोड़ा बहुत वो हैबिट अपनाया करें जो कि आप लोगों की सेहत के लिए भी बेहतर हो और आप लोगों को अच्छे भी लग रहे हो। थोड़ा बहुत आप लोग एंजॉय करें। अगर हाउस वाइफ है, मुझे पता है, मैं भी एक हाउस वाइफ हूँ, तो टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलता, लेकिन टाइम थोड़ा सा निकालना पड़ता है। सुबह में जो है ना जब हम नमाज़ पढ़ लेते हैं, अस्कार कर लेते हैं, उससे भी हमें बहुत सुकून मिलता है। लेकिन वॉक अगर हम लोग कर लेते हैं ना तो हमारा पूरा दिन बहुत ही अच्छा गुजरता है। तो मैं भी इसी तरीके से
करती हूँ, मैंने सोचा आप लोगों को भी बता देती हूँ। जो नहीं करती, जो करती है वो तो बहुत ही बेहतर है, बेहतरीन काम कर रही हैं। और थोड़ा बहुत जो है ना, हम लोग को वर्जिश भी दिन में थोड़ी बहुत सा टाइम निकाल के ज़रूर करना चाहिए। मैं भी कोशिश करूँगी वर्जिश के लिए, खैर मुझे टाइम नहीं मिलता, लेकिन वॉक के लिए मैं सुबह में चली जाती हूँ तो बहुत अच्छा फ़ील करती हूँ। यहाँ पे व्यूअर्स देखें, मेरी चाय थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग में बनाती हूँ ना, इसको अच्छे तरीके से उबाल लेती हूँ, चाय में डाली हूँ। और व्यूअर्स दूसरी बात यह है कि अपने लिए जो चीज़ें आप लोगों को अच्छी लगती हैं लाइफ में और आप लोगों को पता है कि वो बेहतरीन होती हैं, जैसे कि अगर आप लोगों को कोई बुक पढ़ना पसंद है तो आप लोग ज़रूर पढ़ा करें, वरना सबसे बेहतरीन जो बुक है ना वो कुरान पाक है, उसको ज़रूर पढ़ा करें। उससे हमारे चेहरे भी फ्रेश होते हैं, हमारे दिल भी सुकून से होते हैं और हमारी ज़िंदगियों में भी बरकत होती है। तो और अगर आप लोगों को पार्लर जाने के लिए टाइम मिलता है तो ज़रूर जाया करें, अपने लिए टाइम निकाला करें, अपनी केयर किया करें। ज़िंदगी एक ही बार मिलती है, इसको इस तरीके से बेकार में वेस्ट ना करें। खाली जो जहन है ना वो भी शैतान का घर होता है, तो इसे हमेशा अच्छे कामों में मसरूफ़ रखा करें। आज की मेरी शेयरिंग अगर पसंद है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पे मेरा बेटा कब से मेरा वेट कर रहा है कि मम्मा फारिग होगी, हम करेंगे नाश्ता। ढेर सारी दुआएं मेरे सब देखने वालों के लिए। फिर मिलूँगी। अल्लाह।